बिसमिल्लिम्समकम नाजरीन आज डोल्फ़िन किचन के जानब से मैं हूँ आपका शेफ़ जैज़ी आज लेके आया हूँ अचार गोश की रेसिपी जो नहायत ही आसान तरीके से आप घर पर रेस्टोरेंट पर बना सकते हैं और हमारी रेसिपी की ख़ास बात है कि इसमें वो तमाम जायके रेसिपी के हमने मिक्सर किया है जो आप घर पर बनाते हैं और जिनको नहीं बनाना आता उनको हम तरीक़ा बताएंगे कि ये रेसिपी आसान तरीके से आप कैसे बना सकते हैं तो मेरी वीडियो शुरू से लेकर एंड तक मेरे साथ रहिएगा इंजॉय कीजिएगा और बिल्कुल आप आसान तरीके से रेसिपी घर बैठे बना सकते हैं अचार गोश रेसिपी वन के जी बनाने के जजाम मेथरे दस ग्राम कलवंजी दस ग्राम एक चम्मच नमक एक चम्मच सुरख मिर्च हल्दी आधा चम्मच अदरक पाउडर दस ग्राम लहसुन पाउडर दस ग्राम ज़ीरा दस ग्राम चिकन वन के जी टमाटर एक पाव प्याज़ 100 ग्राम हरी मिर्च 50 ग्राम आयल 100 ग्राम ये चार गोश की रेसिपी अब आपके सामने बनाने जा रहे हैं आप देखिएगा कि कैसे आसान तरीके से बनती है फ़र्स्ट ये है कि जो मैंने रेसिपी आपको लिखवाई है वो रेसिपी आपने जो ग्रैंड करनी है वो उनमें से कौन सा साबित मसाला रखना है वो ये दो तीन चीज़ें हैं जो आपने सबत रखनी है बाकी सारी चीज़ ग्रैंड कर लेनी है ठीक है अब जब आप जो चीज़ें मैंने लिखवाई हैं जब आप उसे ग्रैंड करते हैं घर में बनाने के लिए अगर आप इस झंझट में नहीं पढ़ना चाहते तो फिर हम लेकर आए हैं कि डोल्फन की रेसिपी ये रेसिपी वो है कि जो सारी चीज़ों से बनी है और सिर्फ आपने ये रेसिपी डालेंगे और चार गोश की रेसिपी आपके सामने बन जाएगी किस तरह बनती है और कितनी टेस्टी है वो आप देखिएगा फ्लैन चला दी है अब इसमें मैंने ये वेजिटेबल मिक्स किया है जिसमें जो आप चीज़ें मैंने लिखवाई हैं आपको वो इसमें हैं ठीक है या मैंने इस पर रख दिया है आँच जो है वो ज़्यादा नहीं होनी चाहिए बिल्कुल दरमियानी ठीक है फिर आपने इसको डालने के बाद थोड़ी देर वेट करना है इसके ऊपर थोड़ी देर के लिए पाँच मिनट के लिए इसको ऐसे रहने देना है ठीक है अभी इसमें आयल नहीं डाला हमने क्यों कि आयल थोड़ा सा ये मसाला थोड़ा सा पक जाएगा फिर उसमें हम आयल डालेंगे अब वेजिटेबल डालने के बाद हम इसमें डालेंगे डोल्फन रेसिपी ठीक है जी वन के जी रेसिपी है वो हमने इसमें ये मिला दिया वन स्पून रेसिपी ठीक है जी अब इसको हमने क्या किया रेसिपी डालने के बाद थोड़ा सा इसको मिक्स कर लिया ये मिक्स कर लिया ठीक है जी ये थोड़ा सा मिक्स हो गया इसमें ऑयल हमने अभी नहीं डाला वो इसलिए कि इसको थोड़ी सी वेजिटेबल थोड़ी सी पक जाए उसके बाद हम इसमें ऑयल डालेंगे ठीक है इस तरफ मैं चिकन फ्राई करने लगा हूँ जो मैं बताया है वीडियो में कि हमारा तरीका आसान है आसान क्यों है उसका रीज़न ये है कि जब हम चिकन इसमें फ्राई करके डालेंगे तो ये एक और चीज़ आपको बता दूं कि जब आप घर में इसी तरह चिकन फ्राई करके अपने फ्रीज़र में ये पैकेट रखते हैं चार गोश्त के पैकेट बना के जो ये मैं दिखा रहा हूँ फ़्राई करने के बाद तो ये पैकेट आपने फ्रीज़र में रखा हुआ है आप ग्रेवी बनाएं इस रेसिपी से ग्रेवी बना के जैसे मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल नहाती और शांत तरीके से अचार गोश् आपकी सेहत के लिए भी अच्छा है और इसका जायका भी बहुत अच्छा है ये इन वीडियो के एंड में ज़रूर आप देखिएगा ये काफ़ी हद हाँ तक ये मसाला पक गया है अब इसमें ये आयल मैं इसलिए इसे ले रहा हूँ कि ये साफ़ ऑयल है ठीक है अब मैंने इसमें हंड्रेड ग्राम ऑयल डाल दिया जो मैंने लिखा हुआ है ठीक है अब इसको ऑयल को डाल के मैंने इसको मिक्स कर दिया है अब मैंने इसको हल्की आंच पे हल्की आंच पे इसको 10 मिनट के लिए रख देना है 10 मिनट के लिए मैंने इसको रख दिया ठीक है बाकी ग्रिश के लिए मैंने टॉपिंग के लिए ये हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है पुदीने का किया है धनिया का किया है ये ज़रा खूबसूरत लगता है जब डिश बन जाती है तो प्रजेशन इसकी अच्छी हो जाती है और आपने बिल्कुल नहीं घबराना आज के दौर में शार्ट वीडियो और शार्ट फूड और अच्छी सेहत के लिए हम आपके साथ साथ रहेंगे और इसमें थोड़े से अभी कसर बाकी है जी जो मैंने आपको टेन मिनट बताए थे उसके मुताबिक ये ग्रेवी मेरी बिल्कुल तैयार हो चुकी है और इसको आप देख सकते हैं कि इसके ग्रीनिट्स जो है वो आपको बता रहे हैं कि ये वाकई चार गोश है और इसको आप बीफ़ में भी बना सकते हैं मटन में भी बना सकते हैं और एक और बात बता दूं आपको अगर आपका दिल चाह रहा है तो आपको फ़िश अचारी भी बना सकते हैं और ये रेस्टोरेंट के लिए और घरों के लिए शॉर्ट तरीका नहायत ही आसान तरीके से मैं आपको गाइड कर रहा हूँ और आप ये मेरा चिकन तैयार हो गया है ठीक है जी अब इसको निकाल के मैं एक साइड पे रखूँगा ताकि इसका आइल जो है वो बिल्कुल नीचे हो जाए अब मैंने इसको बंद कर दिया ठीक है क्योंकि इसका काम ख़त्म अब जब मेरी ग्रेवी तैयार हो गई है फिर अब मैंने इसमें यह डाल दिया है लेकिन इसको भी आपने मैरिनेट करना है मैरिनेट जब चिकन धोना है चिकन धो के आपने 50 ग्राम मैरिनेशन इसको लगा के इसको मैरिनेट करना है फिर आपने इसको फ्राई चिकन लगाना है और इसके बाद ज़्यादा नहीं बिल्कुल पाँच मिनट में ये अचार गोश आपके सामने अभी पेश हो जाएगा इसको नान के साथ रोटी के साथ चपाती के साथ आप नोश फ्रमा सकते हैं और अपने मेहमानों को हैरान कर सकते हैं और इसमें टाइम की बचत भी है और इसमें चीज़ों की भी बचत है यह बिनी बिनी खुशबू के साथ अचार गोश आपके सामने बिल्कुल शार्ट तरीके से बना है और इसकी टाइमिंग और इसकी रेसिपी वो चीज़ आपको बता रही है कि वाकई चार गोश ही आपके सामने ये नेचुरल चार गोश आपके सामने हम लेकर आए हैं शार्ट तरीके से डोल्फन रेसिपी के साथ और आज के फास्ट दौर में आसानी से रेसिपी बना सकते हैं इसमें कोई ऐसी मुश्किल बात नहीं है जो कहता है मुझे खाना नहीं बनाना आता वो इस वीडियो को देखे और शेफ़ बन जाए चैलेंज के साथ माशाल्लाह आपके सामने है अब मैं इसको पाँच मिनट दे दूँगा क्योंकि जिस चीज़ का दम लगता है स्टीम मिलती है वो रेसिपी ज़्यादा टेस्टी होती है तो टेस्ट बढ़ाने के लिए हमने इसको पाँच मिनट दिए हैं पाँच मिनट के बाद हम इसको प्रॉपर डिश में डाल देंगे जी बिनी बिनी खुशबू में हमारा चार गोश तैयार हो गया है एक बात मैं आपको दोबारा रिपीट कर दूँ कि जो चिकन को मैरिनेट किया है जो मैंने आपको बताया फ्राई करने से पहले वो है हमारी डोल्फन रेसिपी ठीक है इसको आपने पचास ग्राम वन के मैरिनेट करके चिकन को फ्राई करना है ठीक है और ये मैं आपको बताता चलूँ ये बॉक्स में भी है पाउच में भी है और कमर्शियल लेवल में वन के में भी है उम्मीद है कि आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी नई रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो कीजिएगा अल्लाह हाफिज